यार। इजला जहाँ गिने यार, दवाई दे दी थोड़ी खांस तो सही होने यार। ओए जा काची तू यार, तू ओए जा। अरे क्या लगा रहा है तुझे? खा खा आई भिच्छे। ओए जा ओ पिंकी इज काचे को ये मैं इज गो भरी जो इज काचे मुझे मालूम हल तू काम क्यों उड़सी को यार। ओए जा अरे मैं जमती लाऊनी तू क्या मतलब में है बे? मैं बारम ज्यादा खोजबीन नहीं करी कर आफी उल मैं जमती उल। अरे यार पिंकी दिमाग खराब नहीं कर यार, हालत खराब है यार, खांसी लाज। ओए जा पिंकी प्लीज यार इसके बुला दे यार पी दे यार, वो खांसी दवाई काछे जनी संगे भतेरपन चले भतेरपन हुनल के पी ले। अरे यार मुझको मालूम नहीं यार कहाँ रख रखो यार, तू ले दे यार, तू पीवा दे नहीं तो इसके बुला दे इस दे तेल। ओई को ओई जा काछी तेरा चोकोई आवारा थोड़ी सी जनरल क्या मडू गोड़ हो जा बोले झुमर गोड़ हो जा बोले खेतु में हुनल के तेरा ली थोड़ी चरे। अरे आज द्वेदी जणी बिहारपन के कण सा तुम इजा के नहीं करना यार, खासे के कोई जा तू काम क्यों उड़सी जा। मैं भैरो छी, मैं पावा जर्सी घूमू जर्सी दिल्ली में उणी में आ खेत गोड़ में उणी में और काम की उणी। तुम तो घर में पसर रहो के काम कर तुम मनचित है ना, अब मेरे तो करना है। इजा खासी हालत खराब है गई को आई भेज आई कर आई पे के भी वो कोको कोला पीछे कोको कोला अरे यार बहुत पीड़ है यार गांव में खासी हालत खराब है गई जा। वो खासी दवाई से तो खासी दवाई दे दे यार जा। जब भतेरपन होने चले भतेरपन पी ले होगा यार ये पिंकी ही कर दे यार चबे ले जा करने होए चलो कौन से यहां चापलूसी नीलुल तो नीलुल पेड़ से पे नी पेड़ से खाते रहो दिन भर। पिंकी प्लीज दे दे यार इस लगुण दे दे जा पिंकी लूण के लिए नहीं रही मेरा हालत खराब है गई थकबे होनी यो ना कि एक पान पूछना मुख पात देखन सी इदू झाड़ पात हरो खेतू में गोड़ते गोड़ते हाथ बिल्कुल छाव लाग गो हाथों में। इदू काम अगला नहीं है तुम एक बोतल पानी लियो खेतू में एक घुटुक चाह लियो तुमको तो आपुड़ा टरक फरक है आपुड़ा लड़ा मार में जोर है तुम्हार। जा भतेरपन चाह पिंकी को खुद दे चबे इजा मैं नहीं जाना तो नहीं जाना मैं नहीं को तू इजा यार मना करने यार पी दे यार। अरे देखन नहीं रे ठाक बे उणी अल्ले जा भतेरपन होने इलमारपन होने चले इलमारपन पे चबे पी ले। इजा मुझको मालूम नहीं को कहां रख रखी के छे उतरी में इलमारपन होने इलमारपन पे पी ले। मेदी ना यार खुद जानो इजा कत्ती छी बेल मार में। अरे यार बतूर तरी में इलमार में चाह उनुपना होने एक शीश हुनेल दवाई वो मैं देख ले खांसी दवाई होने लू तब कुनु में यो मौसम या सरो उल्टे सुल्टे नहीं खाओ उल्टे सुल्टे नहीं भीजो अब मानिए नहीं है कोई ये सारे खांसते हालात करा रात भर सीता नींद रात तुला ऐसा करिए पिंकी ओए जन नहीं मिलने को इलमार में कत्ती रख रखो ए चाह ये तली वाले इलमार में देखते ये रख रखो ओहो इजा यत्ती दिखाता रहे हमें दो तीन शीश छियो के छियो। अरे देख ले ये होने जो खांसी छू के पीले होग ओए जा कदू पियो अरे ढाकड़ पीले और कदू पीछे या एक चम्मच पीले। ओए जा एक चम्मच तो दे दे पे मुझे जा पिंकी एक चम्मच दे ओको यार मैं नहीं देना इजा मैं नहीं को यार नहीं उसे पीले को ढकना ले पीले को। अरे यार ऐसे पीले दीपुआ यो चलने मेरे खर पड़ गया कोई मान है ये गला पट्टे है बिल्कुल पहली बता चट्टे चट्टे काम करसी आजकल ये होगनो लख। ओए क्या मैं ऐसे ही पी लेता हूँ फिर यार भैंस की पूछ यार बड़े तितपट है यार जाओ। अरे कम कम पिए ज्यादा जन पिए। कड़वी हो रही यार ये तो बहुत यार मोटा मार रहा यार अगली पी लेना यार। इजा यार मैं लिए बोतल गीचम लगे हेलो यार। अरे बोतल गीच में लगे हेलो क्यों कौन सा तू एक नान शीश सुने लुके पे तू ओए जा कहीं भी बाबू पहु तो नहीं पी हलवा ना ना पहु के लिए पियालू इधर तो पछाड़नी है वो। अरे तू कवाल पे यो इजा यार ये बहुत तित लागनो गयो वो जो चौखंडे जा बोतल से यार उम्बे पे मेल इजा ये लाज पे हेलो बाबू पहु आप करूँ के गड़बड़ आज तो मजा आ यार इसको पीने में यार एक घुटुक आए पी लोगे। अरे क्यों कौन से तू एक घुटुक आई पी लू कवाल पे द्विल अरे भैंस की पूंछ यार खासी को मारे गोली यार टेस्टी हो कड़वी तो है लेकिन मजा आया सच्ची में। अरे बिहार आ तू जरा के गण से तू के पीण से अरे ये दिमाग खराब मत कर मेरा जा ये बाबू पौ पेलो इलमार में धर अच्छी बाबूला जत्ते तल्ला धर जानियो करे दे मैं। अरे के बुलान से तू पिंकी तेरे ख्याल में खाली दो बिना
तूने मेरी माँ को खांसी दे, मैं खुद ही पी ली। तो बहुत बन रही थी ना पिंकी, जानती है कौन हूँ मैं? मेरा नाम जानती है तू? भैया देख तो पगली को यो खांसी दवाई जाके शराब पियोगो बाबू, मुझे आवड़े ऐसा लागनो। अरे भैंस की पूंछ यार, शराब क्या होती है इसमें? मैं तो खांसी की दवा पी के गया हूँ। अरे पगली कैसे रे तू के बुलाने से ऐसी उल्टे सुल्टे के पे बता मुख। अरे दवाई तो पी, उसने तो मेरी खांसी बिल्कुल रेडी कर दी, बिल्कुल फिट हो गया मैं तो। खाली यार ये तो कहती थी यार बारिश में मत भीगो, बारिश में मत भीगो। अरे बारिश में नहीं भीगता तो आज मेरे को दवाई कहाँ से मिलती और मैं एंजॉय कैसे करता आ रही जा, बता दो तू। ओरे सिटोला के बुलान से तू तमीज है तो रे तू ढंगल बुला ढंगल जी पड़ा ना फच्चर अल्लाह होश में आ जाला। अब बैठ की बस तू मारेगी मेरे, जानता है एक ही नाम है यहाँ दीपुआ, ओनली दीपुआ, दुनिया किसको जानती है? दीपुआ को। कौन है बुला सबको, आज देख लूंगा मैं सबको। कन्या है यो को भतेर पकड़ में भतेर डालत आज यो के कर गयो खांसी दवाई जाके ये आज पऊ पी हेलो आज मैल तो कही है एक ढाकन खांसी दवाई पी ले ये सालपुर पऊ खाल करोगो मुक लागणो जो हिसाब लेकर नशा हरो। अरे यार ये नशा किसको हो रहा? मेरे को बता क्या काम करना, दीपुआ करे तेरा सारा काम। तेरे को गोड़ने जाने की भी जरूरत नहीं, दीपुआ गोड़ेगा आज से। तो बैठ यहाँ यार, मेरी इजाजत है तू। अब लगुल जो सट्टैग ने भीमुआग तब जाला लाइन पे बहुत बिगड़ गए छे बहान चैन पड़लो छी तुको। अरे ये बहाना क्या है उसमें? तूने तो कहा यार चला खांसी दवाई वहाँ अलमारी में लगा के पी ले, और तेरा बेटा पिया इजा, तेरा बेटा बिल्कुल फिट हो गया, कोई खांसी नहीं कोई जुकाम नहीं, मस्त हो गया इजा यार। थैंक यू वेरी मच इजा। ये पगली जैसे कि हल्ला गुल्ला लग रहा हो दिल। तो पिंकी यक पकड़ तो भतेल ली जाते यक पूरी दुनिया में हल्ले कर हेलो मैं इसलिए के कॉल ये दिन दहाड़े पीबे होगो कॉल। इजा गलती तो तेरी छिपे, तू लोग को इल्मार में रखी, इल्मार पे जा पी ले कने। अरे किसी की गलती नहीं यार, थैंक यू वेरी मच इजा। बैस की बहुत दिल खुश कर दिया यार तूने आज तो इजा। यार एक पप्पी दे दे यार इजा, मैं तो यार देखो बहुत ही प्यार करने वाला था, तू तो मेरी यार प्यारी इजा ठहरी यार। अब निकालू तेरी प्यारी ईजा पे दिले पप्पी पे पत्ते चलो ला अला लगुल ना सुसुनो झपेग पे तेरे सब ईजा भीजा सब निकलो लल्ले जा भतेर जाम ठी हल्ले गुल्ले करो। अब वो पिंकी अगे भतेर सिवा हाथ जाते अल्लाह थोड़ी देर में नशो उतर जालो पर ठीक है जाल अब क्या करूँ कैसी नशो उतारू एक इजा यार मैं नहीं जानो यार, मुझे क्या मारल जा सार गुस्से में पार जा निकालो यार, पी ली जा यार एक दगड़ियो के कन्या है आज आज आपू चल है को खांसी दवाई पी ले यो साल आपू बाबू पऊ पियोगो मुक्त लागनो जैसे यो ताक में छी भले जे हुनोल अब करूँ तो क्या करूँ मैं तुम्हें बताओ यार ये बेये दिना छोर आज ये पऊ पीबे सेट होगो अब बहान मिल गो खांसी दवाई पैदा करियो। वीडियो भल लाग छे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिया, हमें चैनल के सब्सक्राइब करिया और बेल आइकन के जरूर दबा दिया यार।